अस्सलामुअलैकुम, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो आज की रेसिपी है चिकन वाइट हांडी, दैट इज़ रेस्टोरेंट स्टाइल। सो प्लीज़ डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय चैनल फॉर द अपकमिंग वीडियोस। सो आइए रेसिपी की यहाँ पर है मेरे पास आधा किलो चिकन, जिसको मैंने हांडी स्टाइल में कट किया है। साथ ही मेरे पास एक बोल फ्रेश क्रीम का, 1.5 टेबल स्पून है कोकोनट पाउडर, साथ ही है आधा प्याली जो है ये दही है फेंटा हुआ, और इस काली मिर्च है 1 चम्मच, साथ ही है लहसुन अदरक का पेस्ट, फ्रेशली चॉप किया हुआ लहसुन था, उसके ऊपर मैंने पेस्ट बनाया है। साथ ही हमारे पास है हरी मिर्चों का पेस्ट। ये जो हमारे पास चिकन है, इसको आप लोगों ने सबसे पहले पानी में भिगो के रखना है तकरीबन आधा घंटा, और साथ ही सिरका और नमक डाल के, ताकि गंद बाहर आ जाए। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में मैंने ऑयल डाला है, तकरीबन 1 कप के करीब ऑयल डालना है, और इसको अच्छी तरह से हम गर्म करेंगे ऑयल को। ऑयल जब गर्म हो जाए उसमें आपने डाल देना है नमक डाल के, और इसी तरह से चम्मच थोड़े से हिलाना है। उसके बाद हम ऐड करेंगे चिकन को, और चिकन को हमने इस ऑयल में फ्राई करना है तकरीबन 13 से 14 मिनट तक, ताकि ये चिकन अपना कलर भी चेंज कर ले और ये हाफ डन हो जाएगा। जब ये फ्राई हो जाएगा तो ये हाफ डन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं चम्मच मुसलसल हिलाती जा रही हूँ कि नीचे से चिकन ना लगे। अब हमने क्या करना है कि अभी तकरीबन 10 मिनट हो चुके थे इसको, और चिकन का ये इसकी कंडीशन थी 10 मिनट के बाद। अब ये पूरे 12 मिनट के बाद चिकन जो है ये गोल्डन कलर अपना लेकर आ जाएगा, और आपके पास जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा, थोड़ी देर के बाद मैं इसे एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो रिमूव करना स्टार्ट कर दूंगी, और इतना ऑयल मैं कढ़ाई में रहने दूंगी कि हमारा चिकन जो है वो अच्छी तरह से उसमें पक जाए। यहाँ पर आपका इस पॉइंट पर जो चिकन होता है, अगर इसको आप फ्रीज़र में रखते हैं तो 10 से 15 दिनों तक ये ख़राब नहीं होता है। यहाँ पर अब मैंने क्या करना है कि ये चम्मच ले लिया है, और इस चम्मच की मदद से मैंने एक्स्ट्रा ऑयल अब रिमूव करना है। अब आप देख सकते हैं थोड़ा सा ही ऑयल मेरे पास कढ़ाई में रह चुका है, 1 टेबल स्पून के करीब। अब इस ऑयल में मैंने क्या करना है कि इस पॉइंट पर मुझे ऐड करनी है लहसुन अदरक का पेस्ट। तकरीबन 3 चम्मच मैं लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करूँगी, और यहाँ पर उसके बाद इसमें हम लोगों ने डालना है 1 कप के करीब पानी भी। अब मैं पानी जब ऐड करूँगी तो उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट और पानी, ये दोनों साथ ही हमने ऐड करने हैं, ताकि इसमें बॉयल आए और ये चिकन इसी पानी लहसुन अदरक के पेस्ट के पानी में पक जाएगा। अब इसको हम बॉयल लगाएंगे, और बॉयल आने के बाद हम लोगों ने पानी की कंसिस्टेंसी को चेक करना है। जितना पानी हमने रखना है उस हिसाब से हम रख लेंगे, और बाकी खुश्क कर लेंगे। अब इस पॉइंट पर मैंने हरी मिर्चों का पेस्ट भी डाल दिया, और इसको मैं मिक्स कर रही हूँ। इससे क्या होगा कि सारे फ्लेवर्स जो होंगे वो अंदर हो जाएंगे चिकन में, और बिल्कुल चिकन टेंडर बनेगा। अब खोपरे का जो पाउडर है वो भी मैंने इस पॉइंट पर ही ऐड कर देना है। ये मैं यहाँ पर क्यों कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर अगर इस पॉइंट पर हम इसको ऐड करेंगे तो सारे फ्लेवर्स इसमें अंदर तक चले जाएंगे। नमक की मैं एडिशन नहीं करूँगी, क्योंकि ऑलरेडी मैंने नमक जो है स्टार्ट में ऐड कर दिया, वो काफ़ी है। अभी आप देख सकते हैं कि तकरीबन 4 मिनट से 5 मिनट के बाद ये चिकन की हालत हो गई थी। अब इसमें मैंने दही ऐड कर दिया है। चलिए, दही ऐड करने के बाद अब मैंने फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देना है, ताकि इसके बाद क्या होगा कि जब हमारे पास फ्लेम तेज़ होगा तो ये दही जल्दी से अपना पानी छोड़ देगा, और वहाँ पर जो है वो सारा चिकन का मज़ा ख़राब हो जाएगा। अब इसी पॉइंट पर मैंने काली मिर्च भी ऐड कर दी। स्टार्ट में मैंने काली मिर्च इसलिए नहीं डाली क्योंकि वो फिर हमारा चिकन सारा काला काला हो जाता। अच्छा, अब यहाँ पर हमने क्या करना है कि इसके बाद इसको थोड़ी देर पकाएंगे, और फिर इसमें ऐड करेंगे हम क्रीम हमने तकरीबन 1 बोल या 5 बड़े चम्मच आपने क्रीम के लेने हैं, ऐड करने हैं इस पॉइंट पर। और फ्लेम को आपने उसी तरीके से कम ही रखना है, क्योंकि अगर हम फ्लेम को तेज़ करेंगे तो ये क्रीम जो है उस तरह से फ्लेवर नहीं लेकर आ सकेगा हमारी हांडी में जो हमें चाहिए। अभी आप देख सकते हैं क्रीम ऐड करने के बाद चिकन का ये कंडीशन आ गई है। अब इस पॉइंट पर आप लोगों ने ज़्यादा चम्मच हिलाना नहीं है इसमें, क्योंकि अगर हम ज़्यादा चम्मच चलाएंगे तो ये हमारे पास फट भी सकता है। तो इसके बाद हम लोगों ने क्या करना है कि थोड़ा सा हम इसको रहने देंगे ऐसे विद लो फ्लेम।
उसके बाद 2 मिनट के बाद आप देखें ये कंडीशन हो गई है, हांडी बिल्कुल तैयार है। आपने जो भी गार्निशिंग के लिए रखा है, मेरे पास हरी मिर्ची अवेलेबल थी तो वो मैंने यूज़ कर लिया। आप अदरक भी यूज़ कर सकते हैं। दिस इज़ द फाइनल लुक ऑफ चिकन वाइट हांडी जो रेस्टोरेंट स्टाइल की है। थैंक यू। Hope so you have enjoyed this recipe, and for the upcoming recipes do like, subscribe and share my channel with your friends and family. Thank you so much, and if you have any questions so do comment me, I will answer you. Thank you.